प्यारी हो, बड़ी सुंदर दिखती हो। हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है भैया। आप लोगों का बड़ा प्यार मिला है भाई। जो मेरी सीएनजी लगवाई थी उस वीडियो पे भी, और उस जो प्रॉब्लम आई थी वो भी बताया था उस पे भी। और मेरे को लगभग हो गए हैं 11 महीने सीएनजी लगवाए हुए। और सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रही थी ना मेरे को, भाई ड्राइव भी कर रहा हूँ और बात भी कर रहा हूँ तो कैमरा हिल सकता है। आहा, मज़ा आ रहा है भाई साहब। तो कुछ गलतियों के कारण मैं 11 महीने तक ये चीज़ झेला और मेरी गाड़ी चल गई लगभग 10,000 किलोमीटर लॉर्ड ऑल्टो। तो दोस्तों मज़ा आ रहा है भाई, अब मज़ा आ रहा है, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। और गाड़ी एसी में भी चल रही है, दब भी नहीं रही। तो वो मिसफायर वाला प्रॉब्लम भी ख़त्म हो गया। अब देख सकते हो आप, अभी दिखाता हूँ क्या बढ़िया प्यार से उठ रही है गाड़ी, मज़ा आ रहा है। सेकंड पे भी उठ रही है। खड़ी करके दे उठाता हूँ आपको। ये खड़ी कर ली और ये देखो थोड़ा सा रेस मार रहा हूँ। पहले तो ये उठती ही नहीं थी बिल्कुल भी, 1% भी गाड़ी नहीं उठती थी ये। सेकंड में देखो खड़े खड़े उठा दी मैंने, सिंगल सवारी। अब ये कैसे हुआ तो मैं अभी बताऊंगा आपको। और मैंने क्या क्या हथकंडे अपनाए थे इसको सही करने के लिए। बस एक व्यक्ति की गलती के कारण ये सब कुछ मेरे को झेलना पड़ा। बस एक कमी, छोटी सी कमी के लिए। देख लिया ना आप, खड़ी करके सेकंड गियर में एसी में उठा दी गाड़ी को, आराम से उठ रही है। अभी भी देख लो, पहले झटके मार रही थी। 11 महीने तक मैं झटके भी झेल रहा था इसके। और मैं सिटी में लेके जाता, अब एसी चल रही, गाड़ी उठ रही नहीं है, तो मैं पेट्रोल पे स्विच कर देता या एसी बंद कर देता। ऐसे भाई साहब नाटक चल रहे थे। अब मैंने इसमें बताऊँ क्या क्या कर लिया। इसमें मैंने पलक चेंज कर लिए, उसकी जो कोयल आती है उसका जो कार्बन है वो साफ़ कर लिया, एयर फिल्टर साफ़ कर लिया 2-3 बार। तो मैंने 3 महीने में एक बार तो मैं साफ़ ही कर देता। फिर भी ये दिक्कत आ रही थी, भयंकर वाली दिक्कत आ रही थी। भाई ये क्या कर लिया अपने, सीएनजी लगवा के गलती कर लिया। और बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो भी देखे, सब यही बोल रहे ये साफ़ कर लो, ये सेंसर साफ़ कर लो, वो कर लो, सब साफ़ कर लिए भाई साहब मैंने। और थ्रॉटल बॉडी भी आराम से कपड़े से साफ़ कर ली, ज़्यादा गंदी नहीं है गाड़ी, ज़्यादा चली हुई नहीं तो गंदी भी नहीं। अब मैं परेशान हो गया भाई, ये है क्या। अब उसके पास जैसे सीएनजी लगवाई थी ना, वो बंदा भी है ना ऐसे बोला भैया आप है ना इसका स्पार्क प्लग चेंज कर लो। मैं ठीक है स्पार्क प्लग चेंज कर लेते हैं। तो चेंज कर भी लिए, फिर भी वही प्रॉब्लम। अब वो छोटी सी प्रॉब्लम के लिए मैं कितना परेशान हुआ, ये सच्चाई मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो भाई कोई भी बंदा है ना परेशान हो रहा है ना मिसफायर से, उसका बिल्कुल एक नंबर इलाज हो जाएगा। और गाड़ी देखो क्या सॉफ्ट चल रही है, एसी भी चल रही है अभी हाल फिलहाल, ये मस्त चल रही है एकदम। खड्डे वड्डे में बिल्कुल भी जर्क नहीं मार रही। अब पहले मैं ब्रेक मारता था तो झटके मारने लग जाती थी। ऐसा कुछ इंतज़ाम किया है भैया मैंने, अब इसको एकदम वो बना दिया भैया, बूस्ट पावर मिल गया। तो क्या सेटिंग करनी पड़ेगी वो आपके साथ मैं शेयर करूँगा। अभी तो मैं अभी गाड़ी चला रहा हूँ, तो थोड़ी देर बाद मैं बात करता हूँ। मैं थोड़ा इसको और आज साफ़ कर लेता हूँ, मज़ा आ रहा है। और जो मैं काम से जा रहा हूँ ना वो भी कर लेता हूँ। तो सीन तो ऐसा ही है। अब बेल्ट वेल्ट लगा लेते हैं, कॉलोनी के बाहर आ गए, हाईवे आ गया सब। और गाड़ी एक नंबर चल रही है भाई गाड़ी। माइलेज के बारे में आपको खूब बताया है, वो वीडियो भी देख लेना आप। और मैंने लाइव भी बनाया है एक टंकी में कितने किलोमीटर चलेगी, तो वो भी जाके आप देख लेना वीडियो। तो मैं पहले बेल्ट लगा लेता हूँ और पूरी डिटेल बताऊँगा क्या प्रॉब्लम आ रही थी और क्या प्रॉब्लम की वजह से मैं इतना परेशान हुआ। गाड़ी मैंने लगभग है ना 10,000 से ऊपर चला दी। तो अपन बेल्ट लगा लेते फिर करते बात। तो दोस्तों गाड़ी मैंने सिलो उठा के भी देख ली। पहले सिलो उठाता था ना फर्स्ट गियर डाल के, तो ये बंद हो जाती थी। अब वो कोई प्रॉब्लम अब नहीं आ रही, क्योंकि चलाने से ही पता चल जाता है। अब तो टायर ही ऐसे हो गए, अब तो वैसे फिसल रहे हैं, ऐसे लग रहा ही नहीं है भाई मैं पेट्रोल पे चला रहा हूँ या सीएनजी में चला रहा हूँ। अब आ रहा है मज़ा चलाने में भी। और पावर जो है ना वो की वही मिल रही है मेरे को।
पीछे बस वाला पी पी करे जा रहा है, जैसे हवाई जहाज बना के लेके ही जाएगा इसको। रोड तो ख़राब पड़ी है, तो भाई थोड़ी वीडियो हिल रही होगी इधर उधर। एक हाथ से गाड़ी चला रहा हूँ और एक हाथ से कैमरा पकड़ रखा हूँ। तो भाई एक कितने वीडियो छाने मैंने यार, क्या प्रॉब्लम है। अब उस बंदे के पास भी जाना नहीं हुआ। फिर मैं सोचा मैं यार ये प्रॉब्लम रहने वाली है, शायद नहीं जाएगी। अब पता चल रहा है भाई ये जाना चाहिए था मेरे को। तो कोई भी बंदा ऐसे परेशान हो रहा है ना, तो उसका हल मैं अभी बता देता हूँ आपको। क्योंकि इतनी वीडियो छान ली, लेकिन उस वीडियो के बारे में कोई बता रहा ही नहीं है भाई। उस चीज़ के लिए बता रहा ही नहीं भाई। इस चीज़ को करने से ये हो जाएगा कि आपकी गाड़ी एकदम ऐसे हो जाएगी भाई, पेट्रोल पे चला रहे हो आप। वो चीज़ कोई शेयर नहीं कर रहा वीडियो के अंदर, मैंने काफ़ी सारी देखी है। और उस भाई का मैं नाम भी लेना चाहूँगा जिसको मैं पहले फॉलो करता था। वो सुमित संस्कारी चैनल का नाम है उनका। और वैसे उनका शायद अमित है या सुमित है, मैं भूल गया अभी, शायद सुमित ही है। एक सेकेंड, आगे आगे ट्रैफिक। तो मैं अभी कॉलोनी में घूम रहा हूँ, इसलिए थोड़ा हिल रहा है, सड़क खराब है। तो भाई साहब, उस भाई ने बहुत बढ़िया अच्छी चीज़ समझाई भाई, ऐसे कर लेना और आपकी गाड़ी एकदम ओके हो जाएगी। अब जो बंदा जो चीज़ झेल चुका है ना, वो चीज़ ये आराम से बता पाएगा, है कि नहीं। तो ये चीज़ कैसे सॉल्व होगी, कैसे नहीं होगी, पूरी मैं डिटेल बताऊंगा। अभी घर पहुंच जाऊं मैं। और उस भाई को भी धन्यवाद। और उनका चैनल में फॉलो कर रहा था, कम से कम 10 या 15,000 सब्सक्राइबर थे उनके। शायद वो चलाते थे एडवेंचर, घूमने का शौक था। अब तो कारों के ऊपर बनाने लग गए वो वीडियो। तो हाल फिलहाल हम कम ही देखते, लेकिन वो गलती से सर्च मारते ही आ गए। उसके बाद काफ़ी वीडियो आ गई, तो वो सर्च मार लेना एक बार, क्या होता है क्या नहीं होता वो। चलो ठीक है, मैं भी बता दूंगा खोल के। अभी घर पे पहुंचता हूँ और पूरी चीज़ एक एक डिटेल बताऊंगा भाई, क्या करना है क्या नहीं करना। और गाड़ी आ जाएगी आगे एकदम मक्खन चलने में। और ऐसा हमारी कॉलोनी का नज़ारा है। वाइट वाइट हो रहा है, फोकस नहीं दे रहा कैमरा। ऐसा कुछ लुक है भैया अपने अल्टो गाड़ी का। अभी गंदी हो रही है पूरी। गाने चल रहे हैं अंदर। तो दोस्तों, बहुत फ़र्क पड़ गया, पहले से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ गया गाड़ी में। और मज़ा भी आ रहा है। अब ऑफ रोडिंग हो रही है थोड़ी थोड़ी, हल्की हल्की। और गाड़ी मेरी लगभग चल गई 35,573 किलोमीटर। तो चलो ज़्यादा टाइम नहीं लगाते, अब आपको घर पे पहुंच के मैं बताता हूँ क्या किया है मैंने। अब तो ऐसे उठ रही है पानी की जैसे, कोई दिक्कत ही नहीं आ रही। कोयल भी साफ़ कर ली, ये भी साफ़ कर लिया, इसको भी साफ़ कर लिया खोल के 2-3 बार। प्लग भी डाल दिए, इसको भी साफ़ कर लिया, इसको भी साफ़ कर लिया, इस सेंसर को भी साफ़ कर लिया मैंने। अब आपको करना क्या है, ये देखो एडवांसर, इसकी सेटिंग बंदे ने सही नहीं की एकदम। ठीक वैसे ही ऑन करके, एक 2 स्विच आते हैं उसमें से एक ऑन कर दिया, और एक कंट्रोलर होता है उसको घुमाया नहीं उसने। तो मैंने थोड़ा सा इसको खोल के और थोड़ा सा उसको घुमा दिया, ज़रा सा, जहाँ पे लाल लाइट ब्लिंक करती है। बस उस सेटिंग को सही कर लो। और आपसे नहीं होती तो आप जिससे लगवाए ना उसके पास एक बार चल जाना, वो कर देगा। मैं गया नहीं था, अब एक बार खोल के बताता हूँ इसको। देखो एडवांसर है, जिसके पास 1000 सीसी से ज़्यादा है तो ये दूसरा वाला भी ऑन कर लेना। और ये कंट्रोलर है, इसको थोड़ा सा घुमाना रहता है। बस यही किया है मैंने, घुमाया इसको और पावर बढ़ गई गाड़ी की। ये देखो, आप घर पे भी कर सकते हो, और चाहे तो जहाँ से सीएनजी लगवाइए ना वहाँ पे करवा सकते हो सेटिंग। एक बार करवा लेना, किसी को मिस्टेक आ रही हो ना। और ये मीजो की किट है।
तो दोस्तों कुछ भी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना। जल्दी निकलेंगे कहीं घूमने। तो अभी बारिशों का दिन आने वाला है। अभी जयपुर में बारिश नहीं हुई, बाकी अहमदाबाद, सूरत और दिल्ली जैसे शहरों में तो बहुत अच्छी खासी बारिश हुई है। हमारे दिल्ली की बारिश हुई थी, उसमें भी जयपुर का हाल ख़राब हो गया था। तो फिर मिलेंगे ऐसी कोई प्यारी सी वीडियो में नॉलेजेबल। बाकी करके देख लेना सेटिंग, कुछ हो जाए तो भाई हमें तो थोड़ा बहुत फ़ायदा मिल ही गया। अब स्विच कर करके पेट्रोल पे चला के ऐसी के वक्त थे। हाईवे पे तो दिक्कत नहीं आती, लेकिन जब से गाड़ी सिलो उठाते हैं ना, जब बंद हो जाती थी, तो वो चीज़ का सोल्यूशन तो अभी लगभग हो गया। जैसे मैं चला के आया हूँ, कल भी चला के आया था। और पावर ड्रॉप वाला अभी लगा नहीं, वो तो हाईवे पे चलाओगे तो लगेगा ही थोड़ा बहुत। लेकिन पहले ये प्रॉब्लम थी, जो फर्स्ट गियर पे उठाते थे और गाड़ी झटका मार के बंद, तो वो प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई एडवांसर से। अब पता चला 2500 रुपये लगाए थे, उसका तो कोई उपयोग ही नहीं हुआ एडवांसर के। अब चलो कभी कुछ प्रॉब्लम आएगी तो फिर शेयर करेंगे। हाल फिलहाल तो ठीक ठाक लग रहा है मेरे को मामला, और सिटी में भी अब चला पाएंगे। ज़्यादा नहीं, सेकंड में नहीं तो फर्स्ट पे तो उठ ही जाएगी गाड़ी अब। न पहले बहुत दिक्कत आती थी, और मैं ज़्यादा अगर सिंगल ही चलाता हूँ और फिर ज़्यादा सवारी होगी तो पावर फिर ज़्यादा रेस तो मारनी पड़ेगी। ठीक है, बाय बाय, फिर मिलेंगे किसी प्यारी सी वीडियो में। अब ये पेचकस रख देता हूँ, बस हो गया इसका काम। बाय।